ब्रोंकिकटेसिस है उसके सिम्टम्स क्या होते हैं। नॉर्मली पेशेंट्स को खांसी या खूब सारी बलगम आना, इसको हम कहते हैं कोपियस अमाउंट्स ऑफ एक्सपेक्टोरेशन, मतलब कि एक एक कटोरी भर के जिन लोगों को बलगम आती है पूरे दिन के अंदर जैसे बलगम आती है, तो उन केसेस में चांसेस होते हैं कि ब्रोंकिकटेसिस के कारण ही आ रही है। और जो थर्ड यूजुअली सिम्टम होता है वो है ब्लीडिंग, मतलब कि जैसे खांसी में खून आना। तो ये 3 मेजर चीजें हैं जो टीबी के बाद जो लंग्स खराब हो जाती हैं उसमें जो एयरवेज की ब्लड सप्लाई है, जो ब्लड वेसल्स है, वो सारी डिस्टर्ब हो जाती है, तो वहाँ बड़ी आसानी से ब्लड वेसल्स फट जाते हैं और बार बार खून आता रहता है। इस केस में कई बारी इससे सुपर एडेड फंगल इन्फेक्शन भी हो जाती है, वहाँ कई बारी फंगल बॉल्स बन जाती हैं जिसके कारण बार बार ब्लीडिंग आती रहती है।